जोन देखो गाइस, एकदम लास्ट जोन है गाइस। हमारे पास जो ओनली छोटा शॉटगन, मतलब छोटा, सॉरी गाइस, छोटा लॉन्चर। गाइस एक बंदा बचा है यार, क्या हम लोग इस लॉन्चर से मार पाएंगे गाइस? यार हमको तो गंदा डैमेज पड़ रहा है यार भाई साहब। सो गाइस क्या होता है यार, देखना होगा गाइस। डैमेज पड़ा भाई साहब, एमो भी ज्यादा नहीं है यार मेरे पास गाइस। आई थिंक भाई गोलियां कहाँ जा रही है यार? आई थिंक गाइस नहीं हो पाएगा यार। अच्छा 63 का पड़ा गाइस। गाइस गाइस गंदा डैमेज मार रहा है यार ये भाई साहब। आप लोग गाइस, अरे भाई एक ही एमो बचा है यार गाइस। मेरे हिसाब से तो फेल्ड हो गया यार गाइस चैलेंज। आई थिंक गाइस नहीं हो पाएगा यार, देखना होगा। गाइस हेल्थ मार रहा है। ओ भाई इसी बात पर आप लोग सब्सक्राइब ठोको, चैलेंज कंप्लीट हो चुका है गाइस।